अरे यार ये गाना ट्रेंडिंग में चल रहा है। कौन? देखोगे जरा। ओहो ये इसका जरा मतलब बताओ हमको। अच्छा, इसका मतलब मैं बताऊंगा। इसका मतलब देखो, इसका कहना है कि सिस्टम पे माउस से क्लिक करिए राजा जी, और कमर धर के साड़ी मोरे ठीक करिए राजा जी। ठीक है, तो इसका मतलब कुल मिलाकर ये हुआ। देखो गलत कुछ नहीं है। इसका मतलब ये है कि सिस्टम पे राजा जी क्लिक करी माउस से, ऐसा ही ना कुछ गाना है। तो जैसे कि उसका कहना है कि माउस से यूज करके, और जो ये पीसी में मूवी देख रहे हैं आप, उसको क्लिक करके बंद कीजिए और कमर पकड़ के मेरा साड़ी ठीक कीजिए। यानी कि वो जो फिल्म देख रहा है उसको बंद करेगा तभी ना आएगा इसके पास। अच्छा। हाँ, बात ये है। तो पहला स्टेप तो ये बता रही है कि माउस से उसको रोक दीजिए फिल्म, और दूसरे स्टेप में कि कमर पकड़ के साड़ी मोरा ठीक करिए राजा जी। इसका मतलब ये हुआ कि कमर पकड़ के साड़ी ठीक कीजिए, क्योंकि उसको जाना है नहियर। कहाँ जाना है? नहीं यार। नहियर। तो अच्छा अच्छा दिखना चाहिए ना। अच्छा। तो कमर पे हाथ रख के साड़ी उसको अच्छे से पहना दीजिए ताकि ये जाए नहियर। अच्छा। कुल मिलाकर ये गाना का मतलब हुआ, लेकिन लोग कुछ और ही समझ रहा है। डन? डन डन। अच्छा। कोई दिक्कत प्रॉब्लम? ऐसा। बस।